नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एल के ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ सर्दी, खांसी और जुकाम से 10 मिनट में छुटकारा दिलाने वाला रामबाण उपाय। जानना चाहते हैं अगर कि कौन सा है वो उपाय तो मेरे साथ जुड़े रहिए, मेरा वीडियो जो है लास्ट तक देखते रहिए। एक ज़रूरी बात और, जिन लोगों ने एल के ऑल इन वन चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ एल के ऑल इन वन चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लगे बेल के बटन को दबाना मत भूलिएगा, ताकि हमारा जो भी यूट्यूब पर नया वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन जो है आपको तुरंत मिल जाए। और जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। तो आइए दोस्तों, मैं आपको बताती हूँ कि कैसे आप 10 मिनट में जो है छुटकारा पा सकते हैं खांसी, सर्दी और जुकाम से इस रामबाण काढ़े से। दोस्तों इस काढ़े के लिए आपको चाहिए पानी 2 गिलास, अदरक 4 से 5 ग्राम, काली मिर्च 3 दाने, तुलसी 5 से 6 पत्तियां, लौंग 4 और शहद 1 चम्मच। अब मैं आपको बताती हूँ कि ये काढ़ा जो है आपने बनाना कैसे है। इस काढ़े को बनाने के लिए सबसे पहले 2 गिलास पानी जो है किसी बर्तन में डाल लीजिए। उसमें अदरक डालिए, काली मिर्च डालिए, तुलसी की पत्तियाँ डालिए और लौंग डालिए। इस पानी को आपने तब तक गर्म करते रहना है जब तक ये पानी जो है 2 ग्लास से 1 ग्लास ना रह जाए। जब आपको लगे कि पानी की जो मात्रा है वो आधी रह गई है तो आपने उसको नीचे उतार लेना है गैस से, उस पानी को गुनगुना होने देना है। जब वो पानी गुनगुना हो जाएगा उसमें 1 चम्मच जो है शहद मिला लीजिए और अच्छे से उसको मिक्स कर लीजिए। अच्छे से मिक्स करने के बाद जो है आपने इसको पी लेना है। और ये जो उपाय मैंने आपको बताया है, ये जो मैंने आपको काढ़ा बताया है, इसका आपने दिन में 2 से 3 बार जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। इस काढ़े का सेवन जो है 2 से 3 बार आप कर सकते हैं और आपको पहली ही बार में जो है आराम महसूस होना शुरू हो जाएगा। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको सर्दी, खांसी, जुकाम से 10 मिनट में आराम आ जाए तो ये वाला काढ़ा जो है बनाइए और अपने जो है सेहत जो है उसका ख्याल रखिए। दोस्तों मैं आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि सर्दी का मौसम आ गया है और खांसी, सर्दी, ज़ुकाम जो है सबको परेशान करती है। बाहर से जाकर दवाइयाँ खरीदने से अच्छा है कि आप जो है ये घरेलू नुस्खा अपनाइए और इसका कोई भी जो है साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और हाँ दोस्तों, एल के ऑल इन वन चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अच्छी और बेहतर जानकारी के लिए देखते रहिए एल के ऑल इन वन चैनल। स्वस्थ रहें, खुश रहें। थैंक यू दोस्तों।